डॉक्टर साहब इनका खांसी तो पता नहीं। अरे वहाँ कहाँ चले गए भाई? नीचे उतरो, नीचे उतरो। अरे यार पप्पा तू का करत हो, कम से कम दवाइया तो सही से करावे दियो। आगे वो अरे वहाँ कहाँ? अरे यार हमरे पीछे कहां से आई? अरे तू यहीं आओ, यहीं आओ। कसिया नहीं से कोई पाई का? अरे तो कम से कम रहे तो शांत रहा करो। आया है यार यार। अरे अंदर आ दूसरे कौन सा खांसी है भाई? इनका खुद नहीं खांसी है। इधर आओ बाहर निकलो। उधर से निकलो। अरे का बताई बप्पा यार। आओ आओ आओ। का बताई यार, ये तबाह कर देते हैं यार। बैठो बैठो, खांसी हो ना, खांसी हो ना, एकदम से चुपान रहा। अरे यार, इनका खांसी देख के लग रहा है, ऐसा लग रहा है मुंह से फेफड़ा बाहर आ जाएगा। एक काम करो, इनको प्राइवेट वार्ड में लेके चलो, वहाँ पूरा चेकअप करेंगे। ठीक है डॉक्टर साहब। अरे पापा उतरो यार। ओहो, अरे ऊपर आ, कहाँ चढ़ गए हो यार? जैसे बहुरान हो तू। खसिया हो गया। खसिया नहीं, चलो ऊपर चलो, ऊपर चलो, चलो ऊपर। चलो पापा चलो। यहाँ लेटाओ, यहाँ। जा अंदर आओ, घुसरो। हाँ लेट जाओ, लेट जाओ, लेट जाओ बड़ी। हाँ हाँ पकड़े। अरे यार तुम इधर आ। अरे यार, अरे मेरा मरीज है भाई, तुम क्या कर रहे हो यार? उनका पीछे का पड़ा हो। अरे यार, ये कहाँ से आई गई खसिया यार? हमरे आवत है। डॉक्टर साहब इनका खांसी तो पता नहीं।